हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, अगर आपकी साइड पे भी ब्रिक वर्क का काम चल रहा है तो देखो आपको ये चीज़ नहीं करनी है। यहाँ पे जो मिस्त्री ये लोग कर रहे हैं, देखो यहाँ पे ये लोग दीवार पहले लगा रहे हैं, कॉलम कास्टिंग इन्होंने नहीं करी है। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। सबसे पहले आपको कॉलम कास्टिंग करनी है, क्योंकि कॉलम कास्टिंग करने के बाद क्या होता है, आपको जो स्पेस है वो प्रॉपर मिल जाता है और जो वॉल का और आपके कॉलम का जॉइंट है वो प्रॉपर आ जाता है। अब ये करने से हमें यहाँ पे होगा क्या, जब भी हम अपने यहाँ पे कॉलम कास्ट करेंगे तो वो एक तो प्रॉपर शेप एंड साइज़ में नहीं होगा, दूसरी चीज़ यहाँ पे जो क्रैकिंग है हमारी आने के चांसेस ज़्यादा होंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। पहले आपको कॉलम ही कास्ट कराना है, उसके बाद वॉल बनवानी है।